Welcome to GPC online lecture, switchgear and protection subject. In second unit, circuit interrupting devices. In previous lecture, we discussed about air circuit breaker, oil circuit breaker. This is the continuous lecture to that one. In this lecture, we are going to discuss about SF6 circuit breaker and vacuum circuit breaker. Here you can see SF6. SF6 full form is sulfur hexafluoride circuit breaker. Sulfur hexafluoride is a gas. Here you can see sulfur S hexafluoride. Hexa matlab che. So this is 6 fluoride F. Sulfur hexafluoride. Now we'll see first its construction. Sulfur hexafluoride circuit breakers. Sulfur hexafluoride with chemical formula SF6 is used as the arc exchanging media. हम लोग circuit breaker को क्यों use कर रहे हैं? When the fault occur on transmission line, the entire system is going to damage. अगर हम लोग supply को तुरंत बंद कर सके तो पूरा system और devices पूरा बच जाएगा. ये बंद करने के लिए हम लोग circuit breaker को use कर रहे हैं. When contacts are ओपनिंग स्विच बंद होने के टाइम में क्या होगा, ज्यादा आर्क आएगा. ये आर्क के चलते भी पूरा खराब हो जाएगा. ये आर्क को हम लोग खत्म करने के लिए कुछ ऑयल सर्किट ब्रेकर में ऑयल यूज किया है, एयर सर्किट ब्रेकर में एयर यूज किया है. अभी SF6 सर्किट ब्रेकर में हम लोग सल्फर हेक्साफ्लोराइड गैस को वो आर्क को बंद करने के लिए हम लोग यूज कर रहे हैं. आर्क को बंद करना ये है आर्क एक्सटिंग्यूशिंग, आर्क एक्सटिंक्शन बंद होना. When the circuit contacts are opened, a high pressure sulfur hexafluoride gas flow through the chamber as the arc strikes. जहां हम लोग को arc शुरू हो रहा है, strike हो रहा है, वहां हम लोग sulfur hexafluoride gas को हम लोग भेजेंगे. Free electrons produced during the arcing are quickly absorbed by SF6 gas, resulting in immobile native ions. Actually, why the arc is forming is there are some free electrons. Electrons, what is a property of electron? It will allow the electrons kya karega, bijli ko ek jagah se dusra jagah ke le jayega. So if we remove these electrons, then there is no chance for the arc. Ye remove karne ke liye hum log gas ko use kar rahe hain. As the arc loses its conducting electrons, the insulating strength of the surrounding medium is quickly increased and the arc completely extinguishes. जब यहाँ electrons नहीं है, ये transfer होने के लिए इसका chance नहीं है, arc बंद हो जाएगा. Here you can see the circuit diagram. This is the SF6 circuit breaker circuit diagram. Insulating rod for operating moving member. This is the insulating rod. This rod is going to operate the moving rod. It can push operating moving contact here and back. When we want to switch on, this rod will push the moving contact in this direction. Agar band karna to piche khinchega. Moving member, this is the moving member, this total moving member. यहाँ तक जो gas हम लोग निकलना तो बाहर, ये gas outlet से हम लोग निकाल सकते हैं. And this is SF6 gas inlet. Okay, before that we'll see here. These two are the contacts. ये जो है fixed contact, ये जो है movable contact. जब fault आ गया, ये movable contact यहाँ से ऐसा पीछे आएगा, तब ये दोनों के बीच में आर्क स्टक हो जाएगा. ये आर्क को बंद करने के लिए ऊपर से हवा आएगा, यहाँ आप देख सकते हैं. सो दिस इज द SF6 गैस इनलेट. हम लोग इनसाइड ले आने के लिए ये इनलेट है, यहाँ ये आर्क चैम्बर है. दिस इज द आर्किंग हॉर्न, मतलब ये आर्क को कंट्रोल करने के लिए, ये डिवाइस को प्रोटेक्शन के लिए ये यूज करते हैं हम लोग. दिस इज द फिक्स्ड मेंबर. इन next slide we can see how it is going to work clearly.
here you can see clearly. नॉर्मल ऑपरेटिंग कंडीशन पे जो दोनों कॉन्टेक्ट्स रहता है वो क्लोज रहता है, और जैसे ही सिस्टम में किसी टाइप का फॉल्ट अकर होता है दोनों कॉन्टेक्ट एक दूसरे से अलग हो जाता है। जैसे ही वहाँ पे दोनों कॉन्टेक्ट एक दूसरे से अलग होता है वहाँ पे आर्क स्टक होता है। सिंस जो मूविंग कॉन्टेक्ट रहता है वो बल्ब के साथ सिंक्रोनाइज रहता है, तो जैसे ही वो मूविंग कॉन्टेक्ट मूव करेगा तो बल्ब भी ओपन हो जाता है और वहाँ से हाई प्रेशर SF6 गैस आर्क के एक्रॉस फ्लो करने लगता है। आर्क में जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स रहता है SF6 गैस उसको एब्जॉर्ब कर लेता है और उसको आयंस में कन्वर्ट कर देता है। जो आयंस है वो एज अ करेंट कैरियर बिहेव नहीं करता है, जिसके कारण गैस का डाइइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ इंक्रीज हो जाता है, जिसके कारण जो आर्क है वो कम्प्लीटली एक्सटिंग्यूज हो जाता है। आफ्टर दिस ऑपरेशन SF6 गैस का प्रेशर रिड्यूस हो जाता है और वो लो प्रेशर चैम्बर में स्टोर हो जाता है। लो प्रेशर SF6 गैस को पफर पिस्टन प्रेशर के हेल्प से उसके प्रेशर को फिर से इंक्रीज कर दिया जाता है और उसका रीयूज किया जाता है। इस तरह से जो SF6 सर्किट ब्रेकर है वो ऑपरेट होता है। यस, हियर यू कैन सी दिस इज द ऑपरेटिंग वाल्व। व्हेन इट इज स्टार्टेड मूविंग इन दिस डायरेक्शन, ओके, ऑटोमेटिकली दिस वाल्व इज गोइंग टू ओपन, इट विल going to open and it is allowing the gas to come inside. So it will come here and it will extinguish the arc. After that the gas will come and store here. When it is absorbed some electrons, we need to hum log fir yahi gas ko use karna, to thoda isko recycle karna padega, मतलब थोड़ा पूरा ऑयल को, सॉरी गैस को साफ करना पड़ेगा। गैस को कैसे साफ करेंगे, हम लोग को गैस को क्लीन करने के लिए भी एक प्रोसेसर होता है, कुछ इक्विपमेंट्स रहेगा, उससे हम लोग इलेक्ट्रॉन्स को निकल के पूरा टी करके फिर एक पफर प्रेजराइज यूज करके फिर इसको यहाँ से ऊपर ले जाके यहाँ टैंक में स्टोर करेंगे। एकदम हाई प्रेशर में रहेगा, फिर जब भी हम लोग को फिर फॉल्ट आ गया वही नीचे आएगा फिर। दिस इज द वर्किंग ऑफ SF6 सर्किट ब्रेकर। नेक्स्ट वी आर गोइंग टू सी एडवांटेज ऑफ सल्फर हेक्साफ्लोराइड सर्किट ब्रेकर। पहला एडवांटेज है सुपीरियर आर्क एक्सटिंग्यूशिंग प्रॉपर्टी। इसका जो आर्क एक्सटिंग्यूश करने के लिए प्रॉपर्टी है ये सबसे अच्छा है। कैन इंटरप्ट लार्ज करेंट्स एज द डाइइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ ऑफ द SF6 gas is almost 3 times greater than air. If you take air, suppose air in 1 centimeter, in 1 centimeter air could able to, suppose in 1 centimeter of air we can able to supply 10 kilovolt. I will show here. In 1 centimeter of air, if suppose we can able to keep 11 kilovolt, this 1 centimeter of SF6 gas can hold 33 kilovolt. This is for air. This is for SF6 gas. मतलब यहाँ एक कंडक्टर चल रहा है, यहाँ एक और कंडक्टर जा रहा है, ये दोनों को बीच में हम लोग हवा को एयर को भर दिया तो हम लोग 11 किलोवोल्ट तक ऑपरेट कर सकते हैं। अगर हम लोग इससे ज्यादा कंडक्ट करना तो क्या चाहिए इसका, मान लीजिए 33 केवी के लिए क्या करना पड़ेगा, इतना डिस्टेंस देना पड़ेगा एयर में, लेकिन इतना ही छोटा डिस्टेंस में अगर हम लोग SF6 को भर दिया तो गैस को हम लोग 33 के भी यहीं पे संभाल सकते हैं। SF6 गैस के लिए उतना ताकत है, इसको कहते हैं हाई डाइइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ।
नेक्स्ट पॉइंट इज द नेक्स्ट एडवांटेज नॉइसलेस ऑपरेशन. When the fault occurred in the system, there will be no any noise. It will operate smoothly. Moisture-free operation as the gas fill chamber keeps the interior dry. So there will be no any moisture. Nammi kuch nahi rahega. Kyun? Ye pura sealed rahega aur dry mein rahega. Very low maintenance and require minimum equipment. After installing the SF6 सर्किट ब्रेकर इट रिक्वायर वेरी वेरी लेस मेंटेनेंस. हम लोग बाद में कुछ आके चेकिंग करना है वो करना है करने के लिए जरूरत नहीं है. ये मेंटेनेंस फ्री कर सकते हैं हम लोग ऑलमोस्ट. एंड ये ऑपरेट होने के लिए भी बहुत कम इक्विपमेंट्स चाहिए. ये एडवांटेज है. सूटेबल फॉर हजार्डस एंड हॉस्टिल कंडीशन लाइक कोल माइंस एज द ब्रेकर्स आर इनक्लोज्ड एंड सील्ड. So as this circuit breaker is enclosed and sealed, we can use this in anywhere. Coal mines. In coal mines, it is very dangerous. अगर थोड़ा आग लग गए तो पूरा coal burn होते जाएगा. ये बहुत आसान है वहीं पे भी वहाँ उस side में भी coal mines पे भी हम लोग इसको आसान से संभाल कर सकते हैं. Last advantage ये है कि applicable from 33 kilovolt to 800 kilovolt. हम लोग 33 किलो वोल्ट ये ज़्यादा वोल्टेज है लेकिन अगर हम लोग 800 वोल्ट तो कंपेयर किया तो ये कम वोल्टेज है. 33 किलो वोल्ट से ज़्यादा अप टू 800 किलो वोल्ट वी कैन यूज दिस SF6 सर्किट ब्रेकर. दिस आर द एडवांटेजेस. इफ यू सी डिसएडवांटेजेस ऑफ SF6 सर्किट ब्रेकर, पहला ये है सल्फर हेक्साफ्लोराइड गैस इज वेरी कॉस्टली. ये थोड़ा महंगा है गैस जो है खरीद करने के लिए ज्यादा हम लोग स्पेंड करना पड़ेगा पैसा. दिस गैस इज कॉस्टली. SF6 गैस हैज टू बी रिकंडीशनड आफ्टर एवरी ऑपरेशन. जस्ट नाउ आई एक्सप्लेन्ड व्हेन द फॉल्ट अकर्ड इन द सिस्टम दिस SF6 गैस इज गोइंग टू क्वेंच द आर्क. ये आर्क को बंद करेगा. उस टाइम क्या करेगा, पूरा इलेक्ट्रॉन्स को ऑब्जर्व करेगा. जब इलेक्ट्रॉन्स को ऑब्जर्व किया है इसको फिर हम लोग रिकंडीशन करना पड़ेगा, मतलब थोड़ा ठीक करना पड़ेगा ऑयल को. दिस हाई प्रेशर सल्फर हेक्साफ्लोराइड गैस विल ऑब्जर्व ऑल द कंडक्टिंग फ्री इलेक्ट्रॉन्स एंड रिजल्ट कॉज द एक्सटिंक्शन ऑफ आर्क. इसके चलते ये थोड़ा खराब हो जाएगा इलेक्ट्रॉन्स को पूरा रिमूव करने के लिए. नेक्स्ट वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट वैक्यूम सर्किट ब्रेकर. हम लोग एयर सर्किट ब्रेकर में एयर यूज किया है, ऑयल सर्किट ब्रेकर में ऑयल यूज किया है, SF6 सर्किट ब्रेकर में SF6 गैस यूज किया है. यहाँ वैक्यूम सर्किट ब्रेकर में हम लोग वैक्यूम मतलब शून्य, कुछ नहीं रहेगा यहाँ. अगर हम लोग क्लासरूम में देखा तो अगर हम लोग बंद करने के बाद भी, मान लीजिए एक बॉटल ले लो पूरा इसमें पानी एम्प्टी करके बंद कर दो, फिर भी इसके अंदर कुछ हवा रहेगा. वैक्यूम मतलब वो हवा को भी हम लोग निकालना है. इन वैक्यूम सर्किट ब्रेकर ये वैक्यूम आर्क को बंद करने के लिए यूज हो जाएगा. इट ऑफर्स superior arc extinguishing property than other medium as it has the highest insulating strength. अगर हम लोग को if आप लोग मेरा आवाज सुन रहे हैं अभी ये लेक्चर सुन रहे हैं, कैसे सुन रहे हैं? When the speaker is sending some sound signal, the air is transmitting that sound signal to your ears. वो speaker से अंदर जो आ रहा है हवा, वो sound signal जो आ रहा है ये हवा में ट्रांसमिट होके आपके कान तक पहुंच रहे. अगर कुछ हवा नहीं तो आपको सुनाई नहीं देगा. ऐसे हम लोग वैक्यूम को जब निकाल दिया एक जगह से, वहां हम लोग को कुछ काम नहीं होगा. इसके चलते अगर वहां आर्क स्टार्ट होना तो कुछ जलना तो भी वो भी पॉसिबिलिटी नहीं है. व्हेन द कॉन्टैक्ट्स ऑफ सर्क्यूट ब्रेकर्स इन वैक्यूम आर ओपन, an arc is formed due to ionization of the metal vapors of the contacts. वो contactors जो है contactors के बीच में
मेटल वेपर्स के चलते आयनाइजेशन हो जाएगा, इसके चलते आर्क स्टक हो जाएगा, मतलब शुरू हो जाएगा, लेकिन ये वैक्यूम जो है इसको बंद करेगा. बट द आर्क इज क्विकली एक्सटिंग्यूश्ड एज द वेपर्स आर रैपिडली कंडेंस्ड, मतलब वो वहां से निकलते हैं. ए टिपिकली वैक्यूम सर्किट ब्रेकर इज शोन इन फॉलोइंग व्यू, आगे हम लोग नेक्स्ट स्लाइड में देखेंगे. इट कंसिस्ट ऑफ ए मूविंग कॉन्टैक्ट एंड फिक्स्ड कॉन्टैक्ट एंड ऑल्सो एन आर्क सील माउंटेड इन ए वैक्यूम चैम्बर. वी कैन सी इन वैक्यूम चैम्बर एक सिलेंडर जैसा रहेगा, इस सिलेंडर के अंदर हम लोग पूरा हवा को निकालेंगे, वहां मूविंग कॉन्टैक्ट और फिक्स्ड कॉन्टैक्ट रहेगा. द आउटर इंसुलेटिंग बॉडी इज यूजुअली मेड अप ऑफ ग्लास और सिरामिक. हम लोग सीलिंग के लिए मतलब योग बोलते हैं ना मोटर को सील्ड, यहाँ हम लोग यहाँ इंसुलेटिंग बॉडी को यूज कर रहे हैं, वो ग्लास और सिरामिक है. Here you can see the diagram, vacuum circuit breaker diagram. This is the diagram of vacuum circuit breaker. You can see top, actually this is showing only for one conductor, one phase, you can say one phase. अगर हम लोग के पास three phases है तो क्या करना पड़ेगा, ये सब three लगाना पड़ेगा एक केवल एक फेस के लिए. अगर दो दूसरा है तो एक और यहां लगाना पड़ेगा, एक और मतलब एक एक फेस के लिए एक हम लोग इंस्टॉल करना पड़ेगा. अभी हम लोग इसका ऑपरेशन देखेंगे कैसे क्या होगा. दिस इज टोटल मैकेनिज्म हाउसिंग पूरा, ये जब फॉल्ट आ गया इसको ओपन करना है बंद करना है, यहां हो पूरा मैकेनिज्म है ऑन ऑफ करने का, पूरा मैकेनिज्म यहाँ है. अपर पोस्ट इंसुलेटर, ये जो है अपर पोस्ट इंसुलेटर, नीचे लोअर पोस्ट इंसुलेटर. एंड हियर यू कैन सी दिस इज द पोल हेड, ये है पोल हेड, ए बॉटम पोल बॉटम, लोअर कनेक्टेड पैड, अपर कनेक्टेड पैड, ये पूरा वैक्यूम इंटरप्टर है, ये स्ट्रक्ट है. अभी इसके अंदर मूविंग कॉन्टैक्ट और फिक्स्ड कॉन्टैक्ट रहेगा. मान लीजिए ये फिक्स्ड कॉन्टैक्ट, एक्चुअली हियर विल कीप फिक्स्ड कॉन्टैक्ट, दिस इज द फिक्स्ड कॉन्टैक्ट, this is the moving contact MC. when the fault occurred, ye jo contact actually shuru ke time mein yahan rahega, jab fault aage ye niche aa jayega, tab kya hoga, yahan ek arc struck ho jayega. jab fault aage ye turant niche aayega, tab kya hoga, yahan arc struck ho jayega beech mein. as there is no conducting media, ये पूरा वैक्यूम है, इसके अंदर कुछ हवा नहीं, इलेक्ट्रॉन्स नहीं, कुछ नहीं है, इसके चलते क्या होगा, आर्क जो है अपना से बंद हो जाएगा. ये है वैक्यूम सर्किट ब्रेकर. We are going to see advantages of vacuum circuit breaker. पहला एडवांटेज है नो फायर हजार्ड्स, यहाँ हम लोग को कुछ एक्सीडेंट्स नहीं होगा. वैक्यूम सर्किट ब्रेकर में हम लोग को ये अच्छी रीति से काम करेगा, यहाँ कुछ भी गड़बड़ नहीं होने का चांसेस नहीं है. और कॉम्पैक्ट, वेरी रिलायबल एंड हैव वेरी लॉन्ग लाइफ. कॉम्पैक्ट मतलब ये बहुत छोटा स्पेस लेगा, एंड रिलायबल हम लोग इसको विश्वास कर सकते हैं, ज्यादा दिन तक चलेगा, लॉन्ग लाइफ. नो गैस इज जनरेटेड ड्यूरिंग और आफ्टर ऑपरेशन. अगर हम लोग ऑयल सर्किट ब्रेकर को देखा तो वहां ऑयल जो है आर्किंग का समय में हाइड्रोजन गैस को बना देगा, लेकिन यहाँ कुछ गैस नहीं रहेगा. ऑपरेट होने से पहले, आफ्टर होने के बाद भी यहाँ कुछ गैसेस जनरेट नहीं होगा. वेरी लिटिल मेंटेनेंस, इसके लिए भी हम लोग बहुत कम मेंटेनेंस करना पड़ेगा,
ज़्यादा हम लोग रोज़ रोज़ जाके इसको चेक करना है, वैक्यूम चेक करना है, प्रेशर, वो सब इसकी ज़रूरत नहीं है। वीसीबी मतलब वैक्यूम सर्किट ब्रेकर कैन इंटरप्ट एनी फॉल्ट करंट, जितना भी फॉल्ट करंट हो वो कोई कौन सा तरीका से फॉल्ट हो ये ठीक कर देगा। कैन विदस्टैंड लाइटनिंग स्ट्राइक्स, जब भी हम लोग को बिजली चमकेगा वो लाइटनिंग स्ट्रोक को भी ये विदस्टैंड कर सकता है। नेक्स्ट वी आर गोइंग टू सी डिसएडवांटेजेस। पहला है रिक्वायर्स हाई टेक्नोलॉजी फॉर प्रोडक्शन ऑफ वैक्यूम इंटरप्टर्स, मतलब ये वैक्यूम सर्किट ब्रेकर को हम लोग बनाने के लिए हाई टेक्नोलॉजी चाहिए। इट नीड एडिशनल सर्ज सप्रेसर फॉर द इंटरप्शन ऑफ द लो मैग्नेटाइजिंग करंट इन सर्टेन रेंजेस। हम लोग लो करंट को हम लोग ठीक करना तो हम लोग को एडिशनल इक्विपमेंट चाहिए। लॉस ऑफ वैक्यूम ड्यू टू ट्रांसिस्ट डैमेज ऑफ फेलियर मेक्स द एंटायर इंटरप्टर्स यूजलेस। अगर हम लोग वैक्यूम क्रिएट करने के लिए हम लोग को नहीं हो पाए, मान लीजिए अभी सिलेंडर एक है नहीं तो बॉटल एक है, इससे पूरा हवा को निकलना है, गलती से कुछ हवा अंदर घुस गया तो पूरा दिक्कत हो जाएगा। एंड हम लोग इसको तुरंत वहीं पे रिपेयर नहीं कर सकते, ये बहुत डिसएडवांटेजेस है इसका। ओके, थैंक यू।